हाँ मिसिंग आ रही है। वालेकुम। आज हमारे पास करोला गाड़ी आई है एक्सलाई। इसमें एक प्रॉब्लम आ रही है, स्कैनर में भी कोई कोड नहीं आ रहा है। ये बारिश हुई है पिछले दिनों काफी ज्यादा, तो उसमें बिना गाड़ी रेस नहीं ले रही, गाड़ी मिसिंग कर रही है। तो अभी स्टार्ट करके आपको चेक करवा सकते हैं गाड़ी में मिसिंग है, तो फिर इसको खोल के देखते हैं क्या वजह बन सकती है। तो जैसे आप देख सकते हो गाड़ी ऑटो भी चला रही है, कांप रही है गाड़ी बहुत ज्यादा, आरपीएम भी गिरा रहे, अप डाउन कर रही है। तो इसके जो ज्यादा फॉल्ट लगते हैं या कॉइल पानी जाने की वजह से या प्लग शॉर्ट हुआ है कोई चीज, तो साथ वो खोलते हैं आपको दिखाते भी। तो जैसे गाड़ी ना कांपती है, मसला कर रही है, तो इसके एक कॉइल में उठाता हूँ, चेक करते हैं कि क्या वजह है, कौन सी कॉइल खराब हुई है। ये जो तीसरे चौथे नंबर की कॉइल है, एक ये प्रॉब्लम दे रही है, और एक जो पहले वाला नंबर है इसमें ये चेंज हुई है, ये चेना की कॉइल है, तो इसमें पानी गया होगा। इसके प्लग भी खोल के देखते हैं साथ साथ। तो ये जैसे कि कॉइल में पानी गया हुआ है, तो गाड़ी इस वजह से मिसिंग कर रही है, तो इसका पानी पुश करते हैं और प्लग भी खोलते हैं। तो फ्रेंडली गाड़ी फिटिंग मुकम्मल हो गई है, तो गाड़ी स्टार्ट करके चेक करते हैं। तो फ्रेंडली गाड़ी स्टार्ट हो गई है, गाड़ी की जो मिसिंग थी वो खत्म हो गई है, और गाड़ी माशाल्लाह बिल्कुल ओके हुई है। वीडियो पसंद आई ऐसे ही कोई नई वीडियो, तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा। और इंशाल्लाह मुलाकात नेक्स्ट वीडियो में होगी। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।